हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल परफेक्ट कंप्यूटर सॉल्यूशन। दोस्तों, हम ये न्यू पीसी असेंबल करेंगे। ये हमारा कैबिनेट है जेब्रोनिक का क्रोनोस मॉडल। तो सबसे पहले हम ये कैबिनेट को ओपन करेंगे, इसके बॉक्स को, और कैबिनेट को बाहर निकालेंगे। हम ये न्यू पीसी रेडी कर रहे हैं। हम इसको निकालकर इसके साइड वाले दोनों थर्माकोल को बाहर निकाल लेंगे। और ये इस साइड वाले थर्माकोल को भी बाहर निकालकर हम इसे पॉलीथीन से बाहर निकाल लेंगे। ये देखो दोस्तों, ये हमारा जेब्रोनिक का कैबिनेट है क्रोनोस मॉडल। ये गेमिंग कैबिनेट है। इसमें देखो, ये हमारे ट्रिपल फैन लगे हुए हैं फ्रंट पर, और बैक साइड पर भी इस पर एक फैन लगा हुआ है। ये दिखने में बड़ा ही अच्छा कैबिनेट है, और इसमें ये साइड पर गिलास लगा हुआ है। तो इस कैबिनेट को ऑन कर देखने के लिए हमारी वीडियो में बने रहें। हम इसको आपको पूरा प्रोसेस दिखाएंगे ऑन करने का। सबसे पहले हम ये इसके साइड वाले गिलास के चारों स्क्रू को ओपन कर लेंगे, और इस पर लगे ये साइड गिलास को बाहर की तरफ निकाल लेंगे। ये इसके केबल कनेक्शन है, यूएसबी, पावर के, फ्रंट के, फैन के सारे कनेक्शन है। हम इन कनेक्शन को सबको ओपन कर लेंगे। देखो दोस्तों, इसमें फ्रंट साइड पर 3 फैन लगे हुए हैं, और बैक साइड पर एक फैन है। ये हम एक एक करके जितने भी वायर के कनेक्शन है सबको ओपन कर लेंगे। इसके बाद इसमें ये हम ये इसकी रैम है, ये इसकी सीडी वगैरह मदरबोर्ड की, और ये इसका मदरबोर्ड है। ये हम इसमें जेब्रोनिक का मदरबोर्ड लगाएंगे। ये हमारे जेब्रोनिक का मदरबोर्ड है। सबसे पहले हम और ये हमारा प्रोसेसर है जो हम इस पर फिक्स करेंगे। सबसे पहले हमें इसका प्रोसेसर लगाते हैं, तो हम प्रोसेसर को बाहर की तरफ निकाल लेंगे। इसका i5 प्रोसेसर है, 4i5। इसे बोर्ड पर लगाने के लिए सबसे पहले हम इसे ओपन करेंगे, और ये मदरबोर्ड पे जो प्रोसेसर वाला पैनल है, इसके ये लॉक को ये ऐसे दबाकर ऊपर की तरफ उठाकर इसको निकाल लेंगे। इस पर लगे ये सेफ्टी कवर को भी बाहर निकाल लेंगे। इसके बाद जो इसमें लॉक बने हुए हैं, लॉक को देखकर सेट करके उसको फिक्स कर देंगे। इस कवर को लगाकर इस लॉक को वापस से लगा देंगे। तो ये हमारा प्रोसेसर मदरबोर्ड पर फिक्स हो चुका है। अब हम इस पर सीपीयू फैन को अटैच करेंगे। सीपीयू फैन लगाने के लिए आप हमारी वीडियो में बने रहें।
हम आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी प्रोसेस दिखाएंगे। इसका फैन है, इसके क्लिप है, इसका बेस है। तो हम इसको बेस को रखकर इसको क्लिप करेंगे, लॉक करेंगे बेस को। इसके बेस की क्लिप है, इसको मदरबोर्ड में लॉक करेंगे बेस को लगाकर। चारों तरफ इसको, चारों लॉक में इसको फिक्स कर देंगे। पर ये ब्लैक वाला है और इसको लॉक को लगाकर इसको फिक्स कर देंगे ताकि ये ले नहीं बाहर ना निकले। इसको सही से लगाकर इसको दबाकर लॉक कर देंगे। ऐसे दबाकर चारों लॉक को फिक्स कर देंगे। ये हमारा बेस फिक्स हो चुका है। हम इस पर ये CPU फैन का जो लगी हुई है पॉलीथीन, इसको बाहर निकालेंगे और इस पर कूलिंग पेस्ट को लगाएंगे प्रोसेसर और फैन पर, ताकि ये हीटिंग न खाए, कूलिंग बने रहे, जिससे हमारे सिस्टम की स्पीड भी बनी रहेगी। ये हम इसको प्रोसेसर पर अच्छे से फैला देंगे। इस तरह हम फैन पर भी कूलिंग पेस्ट को लगा देंगे। हमारा प्रोसेसर हीट नहीं खाएगा और इस पर कूलिंग अच्छे से आएगी, कूलिंग बनी रहेगी तो हमारा सिस्टम अच्छे से रनिंग में चलता रहेगा। पेस्ट लगाने के बाद हम फैन को बेस पर फिक्स करके और ये लॉक लगाकर ये लॉक लगा देंगे दोनों तरफ पर। दोनों तरफ इसमें लॉक है, इस लॉक को, ये लॉक को इसमें लगाकर फिक्स कर देंगे। ये हमारा फैन फिक्स हो चुका है और ये अच्छे से घूम रहा है। और हम इसका जो केबल है उसको फैन के पैनल में, मदरबोर्ड के पैनल में लगा देंगे, फिक्स कर देंगे। अब हम इस पर ये रैम लगाएंगे। ये हमारी DDR3 8GB रैम है, 8GB। हम मदरबोर्ड के रैम के स्लॉट में इस रैम को फिक्स करेंगे। ये इसका ये रैम का स्लॉट है, हम इसको फिक्स करके ये अंदर की तरफ दबा के लॉक कर देंगे। तो ये हमारा मदरबोर्ड कंप्लीट हो चुका है। अब हम जो मदरबोर्ड का बेजल है
उसको CPU में फिक्स करेंगे। इसको लॉक को अच्छे से इसकी बैक साइड पर फिक्स करेंगे। फिक्स करने के बाद जो हम ये मदरबोर्ड के साथ ये कवर आता है गद्दी, इसको फिट लगा देंगे ताकि कोई अर्थिंग वगैरह ना आए, बोर्ड में अटैच ना हो बॉडी पर। इसको लगाकर अब हम ये मदरबोर्ड को हमारे CPU में कैबिनेट में फिक्स करेंगे। इसको अच्छे से मिलाकर स्क्रू पर सेट कर देंगे। ये आगे के जो इसके बेजल के जो बने हुए हैं USB VGA ऑडियो के, सब अपनी जगह फिक्स हो जाए। इस तरीके से हम मदरबोर्ड को इसमें लगाएंगे और लगाकर हम इसके ये जो स्क्रू है, ये इसके स्क्रू है, हम इन स्क्रू को मदरबोर्ड में लगाएंगे। एक एक करके हम इसके सभी स्क्रू को मदरबोर्ड पर फिक्स कर देंगे। ये कैबिनेट पर फिक्स हो जाएगा। इसको स्क्रू ड्राइवर की मदद से सभी स्क्रू को कस देंगे। इसके बाद हम ये पावर सप्लाई को भी अटैच करेंगे। पावर सप्लाई को लगाकर इसके जो स्क्रू है उसको ये बैक साइड से हम स्क्रू से फिक्स कर देंगे ताकि यह हिले नहीं। इसके बाद हम पावर सप्लाई के कनेक्शन मदरबोर्ड में करेंगे। इसका 14 पिन वाला कनेक्शन को मदरबोर्ड के 14 पिन वाले कनेक्टर में कर देंगे और ये 4 पिन वाले को 4 पिन वाले कनेक्शन में अटैच कर देंगे। इसके बाद ये इसमें 4 फैन लगे हुए हैं कैबिनेट में, इनके कनेक्शन को एक दूसरे से अटैच करके, और ये इसमें जो पावर कनेक्शन है सप्लाई का, इस कनेक्शन को अटैच कर देंगे फैन के कनेक्शन से। कैबिनेट का 3.0 वाला USB कनेक्शन है, इसको भी मदरबोर्ड में अटैच कर देंगे। और इसी तरह जो इसके ऑडियो और USB 2.0 कनेक्शन है, इनको भी अटैच कर देंगे। इसके हम USB और ऑडियो कनेक्शन को भी अटैच कर देंगे।
इसके बाद हम इसके पावर कनेक्शन है इनको अटैच करेंगे। पावर में पावर के पास रीसेट वाले को, पावर के सामने रीसेट वाले को अटैच करेंगे। पावर के पास पावर एलईडी वाले को अटैच करेंगे। पावर एलईडी के सामने एचडीडी एलईडी को। इस तरह हम इसके पावर कनेक्शन को अटैच कर देंगे। अटैच करने के बाद हम इसमें 128 GB SSD ड्राइव है, सॉलिड स्टेट ड्राइव, इसको अटैच करेंगे। इसको साटा पावर और ये साटा केबल लगाकर अटैच करेंगे। इसकी साटा केबल ये जो मदरबोर्ड के साथ आती है, मदरबोर्ड के बॉक्स में इसको एक तरफ मदरबोर्ड में अटैच कर देंगे और एक तरफ अपने एसएसडी ड्राइव में अटैच कर देंगे। इसके बाद हम सीपीयू में पावर देकर चेक करेंगे, ऑन कर चेक करेंगे हमारे पीसी को। ये देखो दोस्तों, ये हमारे पीसी में पावर आ चुकी है और ये हमारा जो गेमिंग कैबिनेट है लाइटिंग वाला, ये अच्छे से वर्क कर रहा है। ये देखो, इसमें जो फैन पर लाइटिंग लगी हुई है, लाइटिंग से अच्छा लग रहा है। अब हम जो इसके केबल कनेक्शन है ये फैले हुए हैं, इनके कनेक्शन को अच्छे से सेट कर देंगे। इसको ऑफ करके पीसी को, ये देखो दोस्तों, हमने कनेक्शन अच्छे से सेट कर दिए हैं, वायर वगैरह से इसको बांध दिए हैं ताकि ये हिले नहीं और फैन वगैरह पर नहीं आए। और इसके बाद हम इसका जो ये फ्रंट जो ग्लास है कवर, साइड कवर, इसको लगाकर इस पर इसके चारों स्क्रू को लगाकर फिक्स कर देंगे। और फिक्स करने के बाद हम इसको एलईडी से अटैच करेंगे और आपको ऑन कर दिखाएंगे। एक करके हम इसके सारे स्क्रू को लगा देंगे। ये देखो दोस्तों, हमने इसको हमारे मॉनिटर से अटैच कर दिया है और हम इसको ये ऑन कर चेक करेंगे। ये देखो दोस्तों, ये हमारा सीपीयू ऐसा दिख रहा है और ये हमारा पीसी कंप्लीट हो चुका है। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें। थैंक यू।